मेरे नाक में मिर्च डाल। इन दोनों के लफड़े में मेरे को क्यों फंसा के रखा है? उठा ले रे बाबा, उठा ले। मेरे नाक में मिर्च लग रही है ऊपर तक। देखो मेरी आंखों में पानी आया, फील हो रहा है तुम लोग को? ओह माय गॉड, मगर मुझे छींक ही नहीं आ रही। मेरे लाल मिर्ची डाल रही है अपनी आंखों में नहीं, नाक में। ये भगवान क्या जुल्म है। मार छींक बहन। आई डोंट नो, मुझे भाई छींक आ ही नहीं रही, मैं क्या करूं? और मैंने अपनी नाक में मिर्च घुसा लिया, मेरी आंखों से पानी आ रहा है देखो, लेकिन मेरी नाक से छींक नहीं आ रही। मैं क्या करूं, क्या करूं, मुझे बताओ। भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है। और सुन लेते हैं। इतनी ज्यादा सूंघ ली, आंखों में पानी आ गया, पता नहीं क्या हो रहा है। फुल नाक जल रही है मेरी, फुल नाक जल रही है गाइस, मगर छींक नहीं आ रही। अजीब है ये तो। क्या करूं? आंखें मेरी छोटी हो रही है, इतनी जलन हो रही है, फुल यहाँ सारी जलन हो रही है। क्या करूं और क्या करूं, मुझे समझ नहीं आ रही। लाल मिर्च नहीं यूज करी किसी ने भी, मैं तुम लोग को रेकमेंड नहीं करूंगी, बहुत गलत चीज़ है भाई। ऐसे कुछ और भी हो सकता है, बट आई ट्राई कि मुझे 2-4 छींके तो आ जाए एटलीस्ट।